إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بے شمار درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں سوموار کے دن بعد مغرب بچوں نے جو بزم سجائی تھی جو پروگرام منعقد کیا تھا وہ بحمد اللہ نہایت ہی کامیاب اور شاندار رہا یہ اور بات تھی کہ سامعین کی تعداد اطمینان بخش اور امید کے مطابق نہیں تھی اسی مناسبت سے آج کے اس خطبہ جمعہ میں علم کے تعلق سے کچھ اہم باتیں آپ حضرات کے گوشے گزار کرنا چاہ رہا ہوں انسانی زندگی میں تعلیم کی ضرورت اور اہمیت ایک مسلم حقیقت ہے اس کی تکمیل کے لیے ہر دور میں اہتمام کیا جاتا رہا ہے مگر اسلام نے تعلیم کی اہمیت پر جو خاص زور دیا ہے اور تعلیم کو جو فضیلت دی ہے وہ دنیا کے کسی اور مذہب نے دنیا کے کسی اور نظام نے وہ اہمیت نہیں دی ہے اسلام سے قبل جہاں دنیا میں بہت سی اجارہ داریاں قائم تھیں وہاں ایک بہت بڑی افسوسناک اجارہ داری تعلیم کے اوپر بھی قائم تھی مگر اسلام کی آمد سے وہ اجارہ داری ختم ہو گئی دنیا کے تمام انسانوں چاہے وہ کالے ہوں چاہے وہ گورے ہوں چاہے وہ مرد ہوں چاہے وہ عورت ہوں بچے ہوں جوان ہوں بوڑھے ہوں کوئی بھی ہوں سب کو مذہب اسلام نے کتاب و حکمت کی تعلیم دینے کی ہدایت دی ہے اور صرف ہدایت ہی نہیں دی بلکہ تعلیم کا حصول ضروری قرار دیا ہے اور یہی وجہ ہے
कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरने वाली पहली वही की पहली आयत का पहला लफ्ज ही पढ़ने को कह रहा है, इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, कि पढ़ो। और वो कौम न पढ़े और दुनिया के तमाम कौमों से तालीम के मैदान में सबसे पीछे हो, फिर बताइए उस कौम का अंजाम क्या होने वाला है। यह आयत करीमा बता रही है कि तालीम कितनी अहम चीज है और इसका हुसूल कितना जरूरी है, चाहे वो मर्द हो, औरत हो, बच्चे हो, जवान हो, बूढ़े हो, कोई भी हो, हर एक को तालीम का हुसूल जरूरी है, तालीम हासिल करना जरूरी है। इससे तालीम की अहमियत का अंदाजा होता है। और यही वजह है कि दुनिया में कोई भी कौम बगैर तालीम के तरक्की नहीं कर सकती और ना ही आखिरत में वो फौजो फलाह से अमकनार हो सकती है। आप ये बात अच्छी तरह जानते हैं कि किसी भी ईमान, किसी भी अमल के काबिल कबूल होने के लिए ईमान जरूरी है। कोई भी अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में मुतबर होने के लिए ईमान जरूरी है। और आपको यह सुन करके हैरत होगी कि इस ईमान का रहनुमा इल्म है। इल्म ये ईमान का रहनुमा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, وقال الذين اوتوا العلم والايمان, इल्म वालों ने कहा और ईमान वालों ने कहा। इस आयत करीमा में इल्म वालों का तस्करा पहले है और ईमान वालों का तस्करा बाद में किया गया है, जो ये बता रहा है कि इल्म ये ईमान का रहनुमा है। दूसरी आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया, وليعلم الذين اوتوا العلم والايمان, इल्म वालों को और ईमान वालों को ये जान लेना चाहिए, फयूमिनु बिही, कि वो उसको ऊपर ईमान लाएं। इस आयत करीमा में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इल्म वालों का तस्करा पहले किया है और ईमान वालों का तस्करा बाद में किया है। ये आयात बता रही है कि इल्म ये ईमान का रहनुमा है, और सिर्फ ईमान ही का नहीं बल्कि अमल का भी रहनुमा है। अल्लाह ने फरमाया, फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह वस्तगफिर लिज़म्बिक, कि ला इलाहा इल्लल्लाह का इल्म हासिल करो और अपने गुनाहों से माफी मांगो। गुनाहों से माफी मांगना ये अमल है, और इस अमल से पहले इल्म का हवाला दिया जा रहा है। फअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, कि ला इलाहा इल्लल्लाह के पहले इल्म हासिल करो फिर उसके बाद अमल करो। यह आयत भी बता रही है कि इल्म ये अमल का भी रहनुमा है। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया, कुल हल यस्तविल लदीन यालमून वल लदीन ला यालमून, क्या जानने वाले और ना जानने वाले दोनों बराबर हो सकते हैं? इल्म वाले और बगैर इल्म वाले दोनों कभी बराबर नहीं हो सकते, दोनों में जमीन और आसमान का फर्क है। ये तमाम आयात इल्म की अहमियत को वाज़े करती हैं, नुमाया करती हैं। इसी तरह अहादीस में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म की बहुत सारी फजीलतें बयान फरमाई हैं। तबरानी की रवायत में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रजी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं, वअन अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रजी अल्लाह तआला ने قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم, رواه الطبراني। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसऊद रजी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इल्म का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है, चाहे वो मुसलमान मर्द हो चाहे मुसलमान औरत हो, हर एक के ऊपर इल्म का हुसूल जरूरी है, उसके ऊपर फर्ज है। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह, बुखारी शरीफ किताबुल इल्म के अंदर दो बड़े ही अजीबो गरीब किस्म के बाब बांधे हैं। पहला बाब इस तरीके का है, बाबुल इल्म क़ब्ल अल क़ौल वल अमल, ये बाब है इल्म का कौल से पहले और अमल से पहले। फकीहुल उम्मत रईसुल फुकहा हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ये बाब बांध करके और इसके तहत अहादीस ला करके ये बताना चाह रहे हैं, उम्मत को ये पैगाम देना चाह रहे हैं कि बाबुल कौल वल अमल, कि ऐ उम्मत के लोगों, ये बाब है इल्म का कौल से पहले और अमल से पहले। तुम कोई भी बात बोलने से पहले, दीन के बारे में कोई भी गुफ्तगू करने से पहले, दीन की उस बात का इल्म जरूरी है, और दीन की उस बात पर अमल करने से पहले
दीन की उस बात का इल्म जरूरी है। ये बाब है इल्म का, बोलने से पहले और अमल करने से पहले। आदमी दीन के बारे में कोई गुफ्तगू उस वक्त तक न करे जब तक कि दीन के उस बात के बारे में उसे इल्म ना हो जाए, और दीन की उस बात पर अमल न करे जब तक कि दीन की उस बात का उसे इल्म ना हो जाए। यह बाब है इल्म का, बोलने से पहले और अमल करने से पहले। यह बाब खुद इल्म की अहमियत को वाज़ह करता है। दूसरा बाब बहुत ही अजीब व गरीब किस्म का है, बाब तालीम रजुल अमतहु व अहलहु। यह बाब है तालीम का कि आदमी तालीम दे अपनी लौंडी को, अपनी नौकरानी को, और अपने अहलो अयाल अपने बीवी बच्चों को। बाप बज़ाहिर यूं होना चाहिए था, बाब तालीम रजुल अहलहु अहमतहु व अमतहु। तरतीब इस तरह होनी चाहिए थी कि यह बाब है तालीम का कि आदमी तालीम दे अपने अहलो अयाल को, अपने बीवी बच्चों को, और अपनी लौंडी और नौकरानी को। मगर बाब इसके उल्टा है, पहले लौंडी और नौकरानी का तस्करा किया गया है, बाद में अहलो अयाल और बीवी बच्चों का तस्करा किया गया है। बताना यह चाह रहे हैं कि तालीम हर आदमी अपने बीवी बच्चों को तो देता ही है, अहल के अंदर सारे लोग आ गए, लेकिन अगर तुम्हारे पास कोई नौकरानी हो, कोई लौंडी हो, तो तुम उसे भी जेवर तालीम से आरास्ता पैरास्ता करो। यह हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की फकाहत है कि आदमी अपने बीवी बच्चों को तो तालीम देता ही है, अगर तुम्हारे पास कोई नौकरानी हो, कोई लौंडी हो, कोई तुम्हारे जेरे किफारत कोई बच्चा हो, कोई यतीम हो, तो उसे भी तुम जेवर तालीम से आरास्ता पैरास्ता करो। ये हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की फकाहत है। तो ये तमाम बातें इस बात पर दलील हैं कि इल्म नहायत ही अहम चीज़ है, उसे हर आदमी को हासिल करना चाहिए, उसके लिए कोई उम्र की कैद नहीं है कि बच्चे हैं तो सिर्फ वही हासिल करें। आदमी को हर जिंदगी के हर मरहले में उसे तालीम हासिल करना चाहिए, उलमा से जुड़ना चाहिए, उलमा से जो है इल्म को कशीद करना चाहिए। इल्म ये सदक़े जारिया भी है, इल्म नाफे अगर आदमी छोड़ करके मर गया, इस दुनिया से रुखसत हो गया, तो उसके मरने के बाद यह इल्म उसको फायदा पहुंचाता रहता है। दलील दलील यह हदीस पाक, वन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा मात अल इंसान इनक़ता अनहु अमलुहु इल्ला मिन थलाथ इल्ला मिन सदक़तिन जारिया औ इल्मिन युनतफ़ बिही औ वलदिन सालिहिन यदउ लहु। रवाहु मुस्लिम फी किताब अलवसिया। हजरत इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह इस हदीस पाक को ऐसी मुस्लिम शरीफ किताब अलवसिया के अंदर लाए, रावी हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। वो बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब इंसान इस दुनिया से रुखसत हो जाता है, जब इंसान मर जाता है, इनक़ता अनहु अमलुहु, तो उसके सारे अमाल उससे मुनक़ते हो जाते हैं। आदमी मर गया, उसके नामाए आमाल को लपेट करके उसकी गर्दन में लटका दिया जाता है। अल्लाह ताला ने फरमाया वह कुल्लु इंसान अल्ज़मना ताइरहु फी उनुकी व नुख्रिजु लहु यौम अल-क़ियामति किताबन यल्क़ाहु मंशूरा। आदमी मर गया, उसके नामाए आमाल को लटका करके, ताइरहु फी उनुकी, उसके नामाए आमाल को लपेट करके उसकी गर्दन में लटका दिया जाता है। अब वो कोई अमल करके अपने नामाए आमाल में इजाफा नहीं कर सकता। وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا, और हम क़यामत के दिन उसे खोलेंगे और कहेंगे कि पढ़ अपने नामे आमाल को, पढ़ अपनी इस किताब को। अब ये आयत करीमा बता रही है कि आदमी जब मर गया तो उसके सारे आमाल मुनक़ते हो गए, इससे तो खुद ही सारे सवाब करत हो जाता है। बाज़ लोग कुरान खानियों के जरिया, फातिहा के जरिए और दीगर खुराफात के जरिए यह अकीदा रखते हैं कि मरने वाले इस तरह के आमाल से और इस तरह के अकीदे से मरने वाले के आमाल में इजाफा होता है। यह अकीदा कुरान और हदीस के बिल्कुल खिलाफ है, यह आयत के बिल्कुल खिलाफ है कि आदमी मर गया उसके नामे आमाल में कोई चीज इजाफा नहीं कर सकती। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में बयान फरमाया कि अब आदमी मर गया है, उसके नामे आमाल में कोई चीज इजाफा नहीं हो सकती। तलबा मेरे सामने बैठे हुए हैं, ये जानते हैं कि अन ये तजावुज के लिए आता है। ग्रामर की मशहूर किताब अरबी में शरोमियत आमिल के अंदर लिखा हुआ है वह अल तजावुज,
यानी तजावुज के लिए आता है और दलील देता है रमैतु सहमानिल कौस कि मैंने तीर को कमान से फेंक दिया, यानी यह बता रहा है कि तीर कमान से निकल चुका है, अब तीर का इस कमान से कोई ताल्लुक नहीं है, वो बहुत फासले पर जा चुका है। ऐसे ही इनकता अनहु अमलहु, यही अन इस हदीस के अंदर भी लाया गया है, जिक्र है इस हदीस के अंदर भी कि अब जब आदमी मर गया है तो वो ना तो बजाते खुद अमल करके अपने नामे अमाल में इजाफा कर सकता है और ना ही कोई दूसरा आदमी उसके नामे अमाल में इजाफा कर सकता है, यह अन बता रहा है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सिवाय तीन चीजों के इल्ला मिन थलास, तीन चीजें हैं, इल्ला से इस्तिस्ना किया गया है, तीन चीजें हैं कि मरने के बाद आदमी को उसका फायदा पहुंचता रहता है, उसके उससे उसके दर्जात बुलंद होते रहते हैं। वो तीन चीजें क्या हैं? इल्ला मिन सदकतिन जारिया, एक सदके जारिया है, आदमी ने कोई मस्जिद बनवा दी, कोई मदरसा बनवा दिया, शाहराह बनवा दी, नल गड़वा दिया, पानी का इंतजाम कर दिया, या इसी तरीके से यतीमों बेवाओं बेकसों लाचारों मजबूरों की किफालत कर ली, आदमी मरने से पहले अपने बच्चों को ये वसीयत करके चला जाए कि देखो मैं जा रहा हूं इस दुनिया से, मेरे पास इतनी मालो दौलत है, फला माल का इतना हिस्सा तुम यतीमों बेवाओं के ऊपर खर्च करते रहना, उनकी किफालत करते रहना, मेरे पास इतनी दुकानें हैं, फला दुकान का जो इनकम होगा उससे हमेशा हमें जो है यतीम बच्चों की किफालत करते रहना। तो ये तमाम चीजें सदके जारिया के कबील से हैं, इसके अलावा बहुत सारी चीजें हैं जो सदके जारिया है बन सकती हैं और आदमी के मरने के बाद उससे उसका फायदा मिल सकता है। तो ये सदके जारिया, आदमी को मरने के बाद उसका फायदा मिलता रहता है, उसका सवाब उसे पहुंचता रहता है। और दूसरे इल्मुंतफो भी, ऐसा इल्म जो आदमी छोड़ करके गया है, मर गया, मरने के बाद वो इल्म नाफे उसे फायदा पहुंचाता रहता है। आदमी ने दुनिया में इल्म हासिल किया और उस इल्म को लोगों तक पहुंचाया, दावतों तबलीग की, वाजो नसीहत की, लोगों को पढ़ाया, दरसो तदरीस की, कोई इल्मी कारनामा अंजाम देकर के गया, तो मरने के बाद वो इल्म उसे फायदा पहुंचाता रहता है। ये इल्म की अहमियत है, यह इल्म की फजीलत है। और मैं हदीस बोलूं, सही मुस्लिम की रवायत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन सलक तरीकन यल्तमिसु फीह इल्मन सहलल्लाहु लहु बिही तरीकन इलल जन्ना, कि जो शख्स इल्म की तलाश में इल्म हासिल करने के लिए किसी रास्ते पे चलता है तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत का रास्ता हमवार कर देता है, जन्नत का रास्ता आसान कर देता है। और सुनन तिर्मिजी वगैरह की रवायत में है जिसे अल्लामा अल्बानी ने सही करार दिया है وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَضَعُ أَجْنِحَتَهَا لِطَالِبِ الْعِلْمِ رِضًا بِمَا يَصْنَعُ, कि तालिबे इल्म के लिए, दीन के इल्म हासिल करने वाले शख्स के लिए फरिश्ते अपना पर बिछा देते हैं उसके काम से खुश होकर के। وَإِنَّ الْعَالِمَ لِيَسْتَغْفِرُ لَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, और एक आलिम दीन के लिए दुनिया और जमीन और आसमान की हर चीज उसके लिए दुआएं मगफरत करती रहती है। यह आलिम की फजीलत है, एक आलिम का मकाम उसका मर्तबा है कि क्या एक आलिम दीन के लिए जमीन और आसमान की हर चीज उसके लिए दुआएं मगफरत करती रहती है। वल हीतान फी जौफिल मा, यहां तक कि मछलियां समंदर की तह में उसके लिए एक आलिम दीन के लिए दुआ करती रहती है। यह एक आलिम दीन का मकाम है। मगर आज अफसोस कि लोग उलमा के साथ कैसा सलूक करते हैं, उलमा के साथ उनकी कदर नहीं करते, जो चाहते हैं उनको ओल फोल बकते रहते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उलमा की यह फजीलत बयान फरमाई, और कौन से उलमा? हक गो, हक बयानी करने वाले, झूठे मक्कार चंदा खोर लोग नहीं। ऐसे आलिम की फजीलत इस हदीस के अंदर नहीं है। ऐसे आलिम जो कुरान और सुन्नत का दर्श देते हैं, जो उम्मत की इस्लाह का काम करते हैं, ऐसे उलमा उनकी तारीफ उनकी फजीलत बयान फरमाई गई है। और हदीस में है, सुनन तिर्मिजी की रवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आलिम की फजीलत एक आबिद के ऊपर, एक आबिद बहुत ज्यादा सौम सलात का पाबंद, बहुत ज्यादा तकवा तहारत पर अमल करने वाला, नमाज रोजे पढ़ने वाला, जकात और दिगर नेक अमल करने वाला, एक आलिम की फजीलत एक आबिद के ऊपर ऐसे ही है
जैसे चांद की फजीलत बकिया तमाम सितारों के ऊपर है। चांद तमाम सितारों के ऊपर उसकी कैसे फजीलत है, लोग चौदहवीं के चांद की मिसाल देते हैं, ऐसे ही एक आलिम की फजीलत एक आबिद के ऊपर है। अफसोस, एक आलिम साहब से मेरी मुलाकात हुई, मैं नाम नहीं बताऊंगा, इसी बेंगलोर शहर के हैं वो, एक इदारे में पढ़ाते हैं, 26 साल से पढ़ा रहे हैं। कितने सालों से? एक इदारे में 26 साल से पढ़ा रहे हैं। और जब से ये कोरोना की बीमारी, ये आफत, ये मुसीबत आई, जिम्मेदारान ने तब से उनकी तनख्वाह बंद कर दी है और उन्होंने मुझसे अल्लाह का हवाला देते हुए कहा, मौलाना जब से मदरसे बंद हुए हैं तनख्वाह तो बंद कर दी गई मगर जिम्मेदारान की तरफ से खैरियत का एक कॉल भी नहीं आया, एक फोन तक नहीं आया कि जी रहे हो कि मर रहे हो। ये उलमा जो किताब और सुन्नत का दर्श देते हैं, ये उलमा जो लोगों को तारीके से निकाल करके रोशनी की तरफ लेके आते हैं, ये जिम्मेदारान मदारिस उनके साथ यह हश्र करते हैं, कल क़यामत के दिन ये अल्लाह की गिरफ्त से बचने वाले नहीं है। उलमा के साथ ऐसा सलूक किया जाता है, मुझे हकीकत बता रहा हूं, अल्लाह मेरी आंखों में आंसू आ गए और मैंने कहा कि शेख अगर मुझसे कोई खिदमत हो सकती है, मैं आपको कोई काम आ सकता हूं तो बताइए, मैं कहा आपके काम आ सकूं। मगर उन्होंने मेरा शुक्रिया अदा करते कहा कि 26 साल से मैं उस इदारे में पढ़ा रहा हूं और मेरे साथ ऐसा सलूक हो रहा है, तो बकिया जो लोग अभी कम उम्र हैं, बकिया जो लोग अभी कम सिन हैं और जो 2-4 साल से पढ़ा रहे हैं, उनके साथ कैसा सलूक कर रहे हैं। लॉकडाउन कब से शुरू है? तकरीबन 8-9 महीने हो गए, 8-9 महीने से उनकी तनख्वाह बंद है। यह उम्मत कहां जा रही है? आप आलिम की कदर नहीं करोगे, किताब और सुन्नत का इल्म रखने वालों की कदर नहीं करोगे तो फिर यह मत सोचो कि हम दुनिया में भी अमन और सुकून से रह लेंगे और आखिरत में कामयाब हो जाएंगे। हरगिज नहीं, कतान नहीं। यह उम्मत को संभालने का काम, इस उम्मत के अंदर जो भी मसायब और परेशानियां आती हैं इनको हल करने का काम यही उलमा ही करते हैं। उम्मत को नई नई बिदात के ताल्लुक से, उम्मत के ऊपर जो रेशा दवानियां होती हैं, जो फितने आते हैं, सबसे पहले यही उलमा ही भांप लेते हैं उन फितनों को और उम्मत को आगाह करते हैं कि तुम देखो जरा इन फितने में मुब्तला मत हो जाना, और उम्मत उनके बदले उलमा का यह हाल करे। अफसोस और अफसोस है। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औ इल्म युन्तफ़ु बिही, ऐसा इल्म जो मरने के बाद भी लोगों को फायदा पहुंचाए, वो इल्म आदमी के मरने के बाद उसको उसके हक में सत्ता जारिया बन जाता है, उसके नामे अमाल में उसके दर्जात में इजाफा करता रहता है। और तीसरी चीज जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई, औ वलदिन सालिहिन यदउ लहु, नेक लड़का, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, बाप मर गया, मां मर गई, उसके मरने के बाद ये औलादें जो हैं उसके हक में दुआएं खैर करती रहें, इसके जरिए से अल्लाह ताला उसके मैयत के दर्जात को बुलंद करता रहता है, उसके नामे आमाल में सवाब लिखा जाता है। लेकिन एक शर्त है कि मरने वाला तौहीद के ऊपर मरा हो, अगर वो शिर्क के ऊपर मरा है तो फिर ऐसे शख्स के लिए दुआएं इस्तिग़फ़ार करना जायज नहीं है। अल्लाह ताला ने फरमाया, मा कान लिन्नबी वल्लज़ीन आमनू अन यस्तग़फ़िरू लिल्मुशरिकीन वलौ कानू ऊली क़ुर्बा, कि नबी के लिए और मोमिनीन के लिए जायज नहीं है, इस बात की गुंजाइश नहीं है कि वो मुशरिकीन के लिए दुआ इस्तग़फ़ार करें, वलौ कानू ऊली क़ुर्बा, अगरचे वो उनके करीब ही क्यों ना हो, अगरचे उनके माँ बाप ही क्यों ना हो, अगर वो शिर्क पर उनकी मौत हुई है तो उनके लिए दुआ इस्तग़फ़ार करना जायज नहीं है। ये इल्म की फजीलत है कि आदमी के मरने के बाद उसका इल्म उसे फायदा पहुंचाता रहता है, इस हदीस से यह बात साबित हुई। और आपको मालूम है कि दुनिया के अंदर जितने भी अंबियाए किराम तशरीफ लाए सबको अमली मोजज़े अता फरमाए गए, मगर हमारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमली मोजज़े के साथ साथ आपको एक इल्मी मोजज़ा कुरान की शक्ल में आपको दिया गया।
और आप अच्छी तरह जानते हैं कि आमिल के मर जाने से उसका अमल खत्म हो जाता है, मगर एक आलिम के मरने से उसका इल्म खत्म नहीं होता। बहुत सारे अंबिया को अल्लाह ताला ने मुजज़े अता फरमाए, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने मुजज़े अता फरमाए, वो अपने हाथ को बगल में डालते और निकालते तो हाथ चमकने लगता, जिसे यदे बैजा कहते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मुजज़ा अता फरमाया कि वो उनके उनको सोटा दिया गया था, आसा वो पत्थर पर मारते तो पत्थर से बारह बारह चश्मे उबल पड़ते, दरिया पर मारते तो दरिया जो है रास्ते दे दिया करता था, और उसी सोटे को जादूगरों के सामने फेंक देते तो अजदहा बन जाता था। ये सारे अमली मौजज़े हैं, मगर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मौजज़ा दिया गया वो अमली मौजज़ा भी दिया गया और इल्मी भी मौजज़ा दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद की तरफ इशारा किया, चांद दो टुकड़े हो गया, यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमली मौजज़ा था। और आपका जो सबसे बड़ा मौजज़ा था वो इल्मी मौजज़ा था कुरान और हदीस की शक्ल में, जो आज भी दुनिया वालों को ये चैलेंज कर रहा है कि अगर तुम्हारे अंदर इतनी सलाहियत है तो आज भी इस जैसी एक किताब बना करके लाओ, और तुम एक किताब तो बहुत दूर की बात है, तुम एक किताब नहीं ला सकते, इस जैसी 10 सूरतें ही लेकर के आ जाओ। कुल फातू बिआशरि सूरतिन मिस्लिह, 10 सूरतें ही लेकर के आ जाओ, और 10 सूरतें तो बहुत दूर की बात है। कुल फातू बिसूरतिन मिन मिस्लिह, एक सूरत ही लेकर के आ जाओ, और तुम एक सूरत भी नहीं ला सकते। फातू बिहदीसिन मिन मिस्लिह, तो एक सेंटेंस ही, एक जुमला ही कुरान जैसा लेकर के आ जाओ। अपने आप को बड़े ही फसीहो बलीग समझते हो, तुम्हारे अंदर इतनी सलाहियत है तो एक सेंटेंस ही बना करके दिखाओ। उस जमाने में अरब के फसहा व बलगा ने बड़ी कोशिशें की, बड़ी मेहनतें की, किसी ने कुछ बनाया, किसी ने कुछ बनाया, किसी ने कहा अलफील उमल फील व मा अदराक मल फील खुरतूम हूं तवील, इस तरह करके उन्होंने आयतें बनाई, चंद जुमले बनाए, मगर जब वो कुरान के सामने अपने उन गढ़े हुए जुमलों को रखते तो मारे शर्मिंदगी और नदामत के खुद ही उसे फाड़ करके फेंक देते थे। कुरान का ये चैलेंज आज भी और रहती दुनिया तक के लिए बरकरार है। कुल फातू बिहदीस मिस्ली, कि इस जैसी, इस जैसा एक सेंटेंस, एक जुमला ही बना करके दिखाओ। मगर सबको सांप सूंघ गया, आज तक किसी ने हिम्मत नहीं की और ना कोई कुरान जैसे एक लफ्ज बना सका है। यह कुरान का इल्मी मौजज़ा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्मी मौजज़ा है, यह इल्म की अहमियत को वाज़े करता है। इसी तरह से इल्म की फजीलत को इस तरह भी समझा जा सकता है कि यह बदनी इंसानी यह 3 आज़ा से मुरक्कब है, आज़ाए इल्म, आज़ाए अमल और आज़ाए माल। आज़ाए इल्म अल्लाह ताला ने सर को मशायरे इदराक का मखज़न करार दिया है, इसी सर के अंदर आंखें हैं, कान हैं, नाक हैं, आंखों से हम देख करके इल्म हासिल करते हैं, कानों से सुन करके इल्म हासिल करते हैं, नाक से सूंघ करके इल्म हासिल, खुशबू और बदबू का पता मालूम करते हैं। ये तमाम चीज़ें इल्म के ज़राए और इल्म के आलात आलात हैं, इनके ज़रिया हम इल्म हासिल करते हैं। और अल्लाह ताला ने इल्म के जो आलात हैं, जो ज़राए हैं, उनको बदन के सबसे ऊपर रखा है, सर को बदन के सबसे ऊपर रखा है। इस बात की दलील है कि इल्म सबसे ऊपर है, इल्म बेहतर है माल से, इल्म बेहतर है अमल से। अल्लाह ताला ने इस वजह से सर का मकाम सबसे ऊपर रखा है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आज़ाए अमल है, और आज़ाए अमल में सब सरे फहरिस्त हाथ का जिक्र मिलता है। अल्लाह ताला ने जहां भी लोगों के आमाल का तस्करा किया है वहां हाथ का जरूर जिक्र फरमाया है। वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीहिम, तुम्हें जो भी परेशानियां मुसीबतें लाहिक होती हैं वो तुम्हारे आमाल का नतीजा होती हैं। यहां यद का जिक्र, अयदी का जिक्र है, जो यद की जमा है, हाथ का हवाला देकर के कहा। तो ये आज़ाए अमल, ये आज़ाए इल्म से नीचे है। और तीसरी चीज आज़ाए माल,
आजाए माल जानते हैं क्या कौन सा है? ये पापी पेट। इस पेट के अंदर मैदा होता है, उसी के अंदर जाकर के माल रुकता है, जखीरा होता है उसी के अंदर, मैदे के अंदर। इशारा इस बात की तरफ है कि जिस तरह पेट के अंदर गिलाजत छुपी होती है, ऐसे ही कौम और समाज के अंदर सरमायादार लोग, मालदार लोग छुपे होते हैं, वो दिखाई नहीं देते। और बताना यह है कि जिस तरह गिलाजत को अगर खारिज ना किया जाए तो आदमी खुद तबाह हो जाएगा, ऐसे ही कौम के सरमायादार लोग, मालदार लोग अगर अपने माल को अल्लाह की राह में खर्च ना करें तो उनका माल तबाह हो जाएगा। जी ये इशारा इस बात की तरफ है। तो आजाए माल ये तीसरे नंबर पर है। मुझे साबित ये करना था कि ये जो तीनों आजा हैं, आजाए इल्म, आजाए अमल, आजाए माल, इनमें सरे फहरिस्त आजाए इल्म है जिसे अल्लाह ताला ने बदन के सबसे ऊपर रखा है। इसी तरह से आज उम्मत के नौजवानों को, उम्मत के बच्चों को, उनके गार्जियन, उनके जिम्मेदारों की सोच को सोच करके बहुत अफसोस होता है कि जिस कौम के, जिस इस्लाम ने अपनी उम्मत को, अपने मानने वालों को ये तालीम दी हो, और जिस इस नबी पर उतरने वाली पहली वही की पहली आयत का पहला लफ्ज ही बता रहा हो कि पढ़ो, और वो कौम ना पढ़े और दुनिया के तमाम कौमों में सबसे पीछे हो, इस पर जितना अफसोस किया जाए कम है। ये बहुत बड़ा अलमिया है। मगर हमारे वालिदैन, आज हमारे जिम्मेदारान इल्म के ताल्लुक से कोशिश और मेहनत नहीं करते, वो सारी उनकी सारी कोशिशें, सारी मेहनतें माल के ऊपर लगी रहती है, बस माल कहीं से आए, माल मिलना चाहिए। अल्लाह ताला ने फरमाया तुम्हें सरदारी चाहिए, तुम्हें हुकूमत चाहिए, तुम्हें तख्त ताज चाहिए तो इल्म हासिल करो, तुम्हें कोई बड़ा पोस्ट चाहिए तो इल्म हासिल करो, तुम दुनिया में भी तुम्हें तख्त ताज मिलेगा और आखिरत में भी तुम कामयाब और सुरखरू हो जाओगे इंशाअल्लाह। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कौन नहीं जानता, एक गैर मुस्लिम हुकूमत के अंदर है, कैद है, जेल की सलाखों के पीछे हैं, अल्लाह ताला ने उन्हें इल्म अता फरमाया था। जब मिस्र के अंदर कहत पड़ा, कहत साली आई, तो उन्होंने अपने आप को फूड मिनिस्टर के ओहदे के लिए पेश किया, फरमाया قال اجعلني على خزائن الارض اني حفيظ عليم, मुझे जमीन के खजानों पर मामूर कर दीजिए, और अपनी दो चीजों का हवाला दिया, दो सिफतों का हवाला दिया, इन्नी हफीज अलीम, मैं हिफाजत भी जानता हूं और मेरे पास इल्म भी है। ये कौन कह रहे हैं? दियारे गैर में, गैर मुस्लिम हुकूमत में हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कह रहे हैं कि जो कहत पड़ा हुआ है, लोग जो परेशान हो गए हैं, अनाज और गल्ले नहीं उग रहे हैं जो है जमीन से, मुझे जमीन के खजानों पर मामूर कर दीजिए, मेरे पास इल्म भी है और मैं हिफाजत भी जानता हूं, मुझे मालूम है कि सिस्टम को कैसे चलाना होता है, लिहाजा इल्म हासिल करो, अपने अंदर सलाहियत पैदा करो, अपने आप को मनवाओ, तासुब पीछे रह जाता है। ये ना सोचो कि हुकूमत ऐसी है ऐसी है, अपने आप को मनवाओ कि मैं फला हूं, मेरे पास ये डिग्री है, मेरे पास ये सलाहियत है, अल्लाह की कसम आपको बड़े से बड़ा पोस्ट मिलेगा इंशाअल्लाह, लेकिन वो चीज पैदा तो करो पहले अपने अंदर। हुदहुद ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को आकर के खबर दी कि मैं शहर सबा से आ रहा हूं, वहां मैंने देखा इन्नी वजदतु इमरातन तमलिकुहुम, मैंने एक औरत को देखा कि वो बहुत बड़े तख्त ताज पर जलवा फरोज होती है, इन्नी वजदतु इमरातन तमलिकुहुम व ऊतियत मिन कुल्ली शयइन व लहा अर्शुन अज़ीम। अल्लाह अकबर, अल्लाह ताला ने बहुत कुछ दे रखा है, वो एक तख्त के ऊपर जलवा फरोज होती है, दरबारी उसके सामने सर झुका करके खड़े रहते हैं। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा قال سننظر اصدقت ام كنت من الكاذبين, हम तहकीक करेंगे, हम देखेंगे कि तू सच कह रहा है कि झूठा झूठ बोल रहा है। उन्होंने तहकीक की तो पता चला कि वाकई में शहर सबा में बिल्कीस नामी एक औरत
तख्त के ऊपर जलवा अफरोज होती है, हुकूमत करती है वहां, दरबारी उसके सामने सर झुका करके खड़े रहते हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि कौन है जो उस मलके के तख्त को हमारे सामने ला करके पेश करे। قال افریت من الجن, जिनों में जो सबसे बड़ा, जिसके पास सबसे ज्यादा पावर होता है इफरीत, उसने कहा कि मैं इस दरबार के बर्खास्त होने से पहले उसके तख्त को, जो हजारों मील के फासले पर है, जो हजारों मील के फासले पर है, मैं इस दरबार के बर्खास्त होने से पहले मैं लेकर के आ जाऊंगा। एक दूसरे आदमी खड़ा हुआ, وقال الذي عنده علم من الكتاب, एक ऐसा आदमी जिसके पास किताब का इल्म था, वो कौन सा इल्म था उसकी तफसील नहीं है, कुरान में सिर्फ इतना ही है, وقال الذي عنده علم من الكتاب, कि एक ऐसा शख्स खड़ा हुआ जिसके पास किताब का इल्म था, वो कहा कि मैं पलक झपकते ही हजारों मील के फासले से उसके तख्त ताज को लेकर के आ जाऊंगा। वो लेकर के आया, इल्म का पावर देख रहे हैं, इल्म की ताकत देख रहे हैं कि पलक झपकते ही हजारों मील के फासले से वो तख्त ताज वो आदमी लेकर के आ गया। ये तमाम चीजें खर्क आदत और मोजजात की कबील से हैं। आज हमसे मोजजात का जहूर नहीं हो सकता, मगर हम मोजजात के करीब करीब तक पहुंच सकते हैं। जैसे आज दुनिया ने तरक्की कर ली है, हम यहां से हजारों मील दूर जो है फोन पे बात कर लेते हैं, उनकी वीडियो देख लेते हैं, कोई चीज जो है उनकी तस्वीर देख लेते हैं, तो वो मादी चीज वहां से पलक झपकते ही मंगाई नहीं जा सकती, मगर पलक झपकते ही हम हजारों मील दूर जो है आदमी से बात कर सकते हैं, आदमी को वीडियो कॉल के जरिए देख सकते हैं, तो उसके करीब करीब तक पहुंचा जा सकता है। तो ये इल्म की फजीलत है, इल्म की अहमियत है, और अगर इल्म से बड़ी कोई चीज, इल्म से ज्यादा अहमियत की कोई चीज अगर इस दुनिया में होती तो अल्लाह ताला अपने नबी को उस चीज के बारे में दुआ करने के लिए कहता, मगर अल्लाह ताला ने अपने नबी को जो दुआ सिखलाई वो इसी इल्म के ताल्लुक से थी, वक़ुर रब ज़िदनी इल्मा, कि ऐ नबी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप दुआ कीजिए कि अल्लाह तू मेरे इल्म ज़्यादती अता फरमा। गोया इल्म ये मुसलसल अमल है, आदमी को उम्र के हर मरहले में, हर हिस्से में इल्म के ताल्लुक से मेहनत करनी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए और इल्म को हासिल करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इल्म की अहमियत को समझने की तौफीक अता फरमाए, अपने बच्चों को इल्म के जेवर से आरास्ता और पैरास्ता करने की तौफीक अता फरमाए, ऐसे ही हम तमाम लोगों को जब तक जिंदा रख इस्लाम पर जिंदा रख, और जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हो। अकूल قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه انه هو الغفور الرحيم। ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان